वेलकम टू अनदर व्लॉग। मैं आपको बता देता हूँ कि जो मैंने भुट्टा दिखाया था उसको काट के कैसे खिलाना है और कैसे ये खाएंगे। तो वीडियो देखना है कि भुट्टा मेरे को कैसे कैसे काटना है और कैसे खिलाना है। तो मैं पूरी वीडियो देखिएगा, उसके बाद स्किप करिएगा। तो मैं दिखाता हूँ आपको वीडियो। जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने बिल्कुल छील लिया है। अब इसके ऐसा करें, जैसे आपके पास ज़्यादा हैं तोते तो उनको पीस करके बहुत सारे और डाल दें अलग अलग जगह पे। जैसे कि मैं अभी डाल के दिखाता हूँ आपको। ये मैंने पीस कर दिया। जैसे कि ये अभी पीस हो गया। ऐसे मैं 3 पीस कर लेता हूँ, इसके 4 कर लेता हूँ बल्कि। ये 2 है, 4 हुआ। ये देखें, ये 4 पीस कर दिए। इससे आप 1 पीस डाल दें अपने इसमें पिंजरे में। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ। ये रहा, ये रहे 4 पीस। तो मैं इसको पीस करके, अब ना आपको ऐसा रखना है जैसे ना उसकी साइड में हो, उसकी साइड में रखे हो। जैसे कि ना आपकी हंडिया हो, उसके बराबर में ही आपने रखना है, ताकि वो ना कुरत कुरत के ये खाते रहें। आप देख, ये असल में थोड़े से डरपोक भी होते हैं, इस वजह से ना ये देख रहे हैं दूर भाग रहे हैं, ये दूर भाग रहे हैं। ये थोड़े से डरपोक भी होते हैं, इस वजह से कम खाते हैं। कम जैसे उनके आस पास कोई भी हो ना, फिर आते हैं ये खाना खाने। तो अब देख लेंगे खाते हैं या नहीं। उसके बाद ऐसे ही आपको अब अलग अलग तरीके से अलग अलग जगह रख देना है भुट्टे को, और वो खाते रहेंगे मज़े से। इससे ये थोड़े से गर्म भी रहते हैं, और इसके अलावा सर्दियों में खिलाने से ये ब्रीडिंग भी ज़्यादा करते हैं। तो बहुत ही कमाल की चीज़ है ये, आप ज़रूर ट्राई करिएगा अगर आपके पास पैरेट हैं तो। और चलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। आपको इसको छील लेना है सही से। तो मैं छील के दिखा देता हूँ इसको। पूरा पहले छील लूँ, क्योंकि मेरा मोबाइल ऐसा है ना, मेरा हाथ नहीं पड़ रहा। अगर आपको दिखे तो नहीं पड़ रहा, मैं छील के दिखाता हूँ आपको।